Hello, my dear little shining stars. How are you all? I hope you all are doing really very well. My name is Shama Parveen and I am your EVS educator. So today I'm welcoming you all in our EVS session. In this session, my dear student, we are going to see your chapter number 1. The name of this chapter is Birds Around Us. My dear kids, in this chapter, we are going to see about the birds. Okay, so here you can see on your screen few points which we are going to discuss in your chapter is bird sound. Okay, what kind of different sounds birds make. Okay, so we all this thing we are going to discuss in this chapter. Second one is claws of birds. Okay, we are also going to discuss about that how many types of claws birds have. If birds have different species, then they also have different types of claws. And the third point which we are going to discuss in this chapter is how do birds eat. Okay, means in what way birds used to eat. Okay, so you all are excited to start your chapter. Now come with me and let's start our chapter. Okay, my dear kids, so our first line is all about birds have wings and a tail. The body of a bird is covered with feathers. They do not have a mouth. They have a beak. Most birds can fly. The body of a bird is boat shaped. This helps them to fly easily. Okay, my dear kids, you all know birds have their wings and their tails. ठीक है, और जो बर्ड्स की बॉडी होती है माय डियर स्टूडेंट्स, वो क्या होती है, वो फेदर से कवर्ड होती है. ठीक है, जो बर्ड्स की बॉडी होती है वो फेदर से पूरा का पूरा कवर किया होता है. ठीक है, बर्ड्स के पास ना उनकी माउथ नहीं होती है. यस, डेफिनेटली माय डियर स्टूडेंट, बर्ड्स के जो होता है ना, बर्ड्स के पास उनके माउथ नहीं होते हैं. तो जब उनके पास माउथ नहीं है तो फिर वो खाना कैसे खाते होंगे. ठीक है, तो यही सारी चीजें हम लोग इस चैप्टर में अभी देखने वाले हैं. ठीक है, तो देखिए, अगर उनके पास माउथ नहीं है तो उनके पास ना बिक होता है. जैसे हम सब लोगों के पास माउथ है जिससे हम खाना खाते हैं, उनके पास बिक होता है जिससे वो खाना खाते हैं. ठीक है, ऑल्दो आप कह सकते हो सारे के सारे, ऑलमोस्ट सारे के सारे बर्ड्स उड़ सकते हैं, बट कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जो उड़ नहीं सकते हैं. ठीक है, और जो बॉडी होती है बर्ड्स की, उनका जो शेप होता है वो आपके बोट का शेप होता है. मतलब जो नाव शेप होती है ना, उस टाइप का इनका शेप होता है. ठीक है, और साथ ही साथ ये इनके बॉडी का शेप क्यों है, क्योंकि इसी की हेल्प से वो उड़ सकती हैं. ठीक है, सो द फर्स्ट पैराग्राफ माय डियर किड्स, इट्स टेल अस दैट बर्ड्स हैव देयर विंग्स एंड टेल्स. द शेप ऑफ देयर बॉडी इज बोट शेप्ड. ओके, एंड एज वेल एज they don't have mouth. Instead of mouth they have beak. Okay, now my dear kids, you all have to keep in mind that a bird's body is shaped like a boat and so it is able to float in the air easily. Our aeroplanes are also boat shaped. देखिए, जो बर्ड्स की बॉडी होती है वो बोट शेप में क्यों होती है, क्योंकि वो बोट शेप में इसलिए है क्योंकि बर्ड्स उड़ सकती हैं. ठीक है, बर्ड्स को उड़ना है, इसीलिए मदर नेचर ने उनका जो बॉडी का शेप है वो कैसा बनाया हुआ है, बोट शेप का बनाया हुआ है. आप एरोप्लेन देखोगे, एरोप्लेन के पास भी विंग्स होती हैं, एक टेल होती है, तो वो किसको रिजेंबल करवाता है, वो रिजेंबल हमें करवाता है बर्ड्स को. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि हमारे एरोप्लेन के भी बोट शेप होते हैं. ठीक है, the following features make the birds to fly in the air. My dear students, now we are going to see the features of the birds which help them to fly in the air. A bird's body mainly consists of head, trunk, wings, legs and a tail. Okay, my dear kids, now see, in a bird's body they mainly have, okay, what type of body parts they have? They have head, trunk, wings, legs and a tail. Okay, so you can see these all are the body parts of our birds. ठीक है, और जो बर्ड्स की बॉडी होती है ना, बहुत ही हल्की होती है. ठीक है, हल्की क्यों होती है, क्योंकि अगर वो हैवी होंगे तो वो उड़ ही नहीं पाएंगे. ठीक है, इसीलिए नेचर ने उनकी बॉडी को बहुत ही ज्यादा हल्का बनाया है, लाइट वेटेड बनाया है. ठीक है, A bird fly with the help of with wings. Okay, so birds कैसे उड़ सकती हैं, अपने wings की help से उड़ती हैं. The wings have feathers attached to them. These feathers help the birds to fly. ठीक है, और इन्हीं wings में feathers लगे हुए होते हैं, उनके पंख होते हैं. ठीक है, इन्हीं पंखों की help से वो क्या करते हैं, वो उड़ते हैं. A bird's bones are hollow and filled with air. ठीक है, this makes them light but strong. जो बर्ड्स की बोन्स होती हैं वो क्या है, वो हॉलो शेप में होती हैं, और वो हॉलो शेप में इसलिए होती हैं कि उसमें हवा भरा होता है. इसी की वजह से उनकी जो बॉडी होती है बहुत ही ज्यादा लाइट वेटेड होती है, लेकिन स्ट्रांग भी होती है. ठीक है, सो माय डियर स्टूडेंट्स, दिस ऑल आर द फीचर्स एसोसिएटेड विद बर्ड्स बॉडी. So here you can see these all are the parts of our
birds. Okay, now see, the last feature about the bird's body is the tail of a bird help it change its direction during its flight. Okay, अच्छा, जो birds की tail होती है वो क्यों होती है? क्योंकि जब birds उड़ती हैं, अगर उन्हें अपना डायरेक्शन चेंज करना है उड़ते उड़ते, तो वही वो विंग्स होती हैं जो उनकी हेल्प करती हैं उड़ने में. ठीक है. Now we are going to see our next topic, that is bird sound. Means what different types of sound birds use to create with their mouth. Bird make different types of sound. You all know, my dear student, there are a lot of species of birds present in our earth. So if there is a lot of species, it means they are going to make a lot of sound, lot of different kind of sound. Early in the morning, it is wonderful to hear. It is wonderful to hear the chirping of the birds. आज सुबह सुबह उठते हो, चिड़ियों का चहचहाना होता है, अगर आप सुनते हो कितना अच्छा लगता है सुनने में, है ना. Birds make different sounds to send messages to each other. जिस तरीके से अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मैं क्या बोल रही हूँ, you can easily understand. ठीक है, you can easily understand. So my dear kids, इसी तरीके से जो birds होती हैं, जब वो आपस में बात करती हैं ये sounds के जरिए, तो वो क्या करती हैं, वो लोग एक दूसरे को मैसेज पहुंचाती रहती हैं. ठीक है. They call out to their mates or to warn of some danger nearby. Some birds sing sweetly. Parrot and myna are good mimics. ठीक है, तो ये कुछ birds बहुत sweet सा गाना भी गाती हैं. ठीक है, कभी कभी वो अपने गानों के जरिए अपने मेट्स को बुलाने का काम करती है, यानी अपने पार्टनर को बुलाने का काम करते हैं. और साथ ही साथ जब उन्हें कभी ऐसा फील होता है क्योंकि आसपास के एरिया में कोई डेंजर है, तो वो उस डेंजर को वार्न करने के लिए भी यूज करती हैं अपने साउंड्स को. ठीक है, जिस तरीके से आप देख सकते हो, माइना और पैरट, ये जो दो कैटेगरीज होती हैं बर्ड्स की, बहुत ही अच्छी ना मिमिक्री कर सकती हैं. ठीक है, ये बहुत बढ़िया मिमिक्री करती हैं लोगों की, मीन्स हमारी वो नकल उतार सकते हैं. ठीक है. बर्ड्स फ्लाई टू डिफरेंट एक्सटेंट्स. ठीक है, बर्ड्स क्या होता है, देखो बहुत सारी स्पीशीज हैं बर्ड्स की, तो कुछ बर्ड्स छोटे डिस्टेंस को कवर करती हैं, तो कुछ बर्ड्स बहुत लंबी लंबी डिस्टेंसेस को कवर करते हैं. ठीक है. Birds are known for their incredible ability to fly, but did you know that they don't all fly to the same extent? आप सब लोगों को पता है कि birds के पास एक ऐसी स्पेशल क्वालिटी होती है जो किसी और एनिमल्स के पास नहीं है. ठीक है, इवन ह्यूमंस के पास भी नहीं है. वो क्या है, दे कैन फ्लाई. ओके, तो वो उड़ सकती हैं. लेकिन आप जानते हो, बहुत से बर्ड्स, सारी बर्ड्स एक जैसा नहीं उड़ते हैं, उनमें उड़ने में डिफरेंशिएशंस होते हैं. ठीक है. Some birds are expert long distance flyers migrating thousands of miles each year. ठीक है, बहुत से birds ऐसे होते हैं जो काफी लंबी लंबी डिस्टेंसेस को कवर करते हैं. ठीक है. Others are counted to flutter around their local neighborhood. ठीक है, अब बहुत से ऐसे होते हैं जो सिर्फ अपने आसपास के एरिया में घूम के वापस आ जाते हैं. ठीक है, तो चलो आ जाओ देख लेते हैं कौन कौन से ऐसे बर्ड्स होते हैं जो शॉर्ट डिस्टेंस कवर करते हैं, एंड दोस बर्ड्स हु कवर अ लॉट ऑफ डिस्टेंस. ओके, सो यू कैन सी हियर, ईगल एंड वल्चर फ्लाई एट ग्रेट हाइट्स. ठीक है, तो जो हमारा ईगल और वल्चर होते हैं वो क्या करते हैं, वो काफी ऊपर तक उड़ते हैं. आप देखते हो स्काई में एकदम छोटे छोटे से जब आप देखते हो तो आपको दिखता होगा ब्लैक कलर के बर्ड्स का, वो कौन होते हैं, वो आपके ईगल्स होते हैं, वल्चर्स होते हैं. ठीक है, ईगल्स और वल्चर्स काफी ऊपर तक उड़ सकते हैं. देन क्रो एंड पीजन फ्लाई ओवर लॉन्ग डिस्टेंस. जो क्रो होते हैं यानी कौवा और हमारे कबूतर पीजन, ठीक है, क्रो और पीजन ये दोनों भी काफी लंबी दूरी ट्रेवल करते हैं. क्रो एंड हैन फ्लाई ओवर शॉर्ट डिस्टेंस. ठीक है, बट बहुत सी ऐसी स्पीशीज होती हैं क्रो की भी और हैन की, ठीक है, जो छोटे डिस्टेंस कवर करती. छोटा मतलब बहुत ही छोटा. मुर्गी आप लोगों ने देखा है, हैन देखा है, वो उड़ते तो हैं लेकिन वो उड़ के सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह ही जाते हैं, मतलब एक ही एरिया में वो रहता है. ऐसा नहीं है कि एक जगह से निकले और कहीं और पहुंच गए. ठीक है, वो शॉर्ट डिस्टेंस कवर करते हैं. स्पैरो एंड बुलबुल फ्लाई एट लो हाइट. जो स्पैरो और बुलबुल होते हैं यानी गौरैया और बुलबुल, ये जो दो स्पीशीज होती हैं हमारी बर्ड्स की, ये क्या करती है, बहुत ही छोटे हाइट पे उड़ती हैं. जैसे ईगल और वल्चर यानी गिद्ध और चील. ठीक है, ईगल और वल्चर जो होते हैं ये दोनों जो हमारे बर्ड्स हैं ये काफी हाई डिस्टेंस पे उड़ते हैं. लेकिन ऑन द अदर हैंड साइड माय डियर स्टूडेंट्स, स्पैरो एंड बुलबुल दे यूज्ड टू फ्लाई एट लो हाइट. ओके, सो ये हमने देखा कौन कौन से हमारे बर्ड्स हैं जो काफी ऊंचा उड़ती हैं और शॉर्ट डिस्टेंस कवर करते हैं. नाउ फ्लाइटलेस बर्ड. माय डियर स्टूडेंट्स, जब ये चैप्टर मैंने स्टार्ट किया था मैंने आपसे कहा था कुछ ऑलमोस्ट सारे बर्ड्स उड़ते हैं और कुछ उड़ भी नहीं सकते हैं. तो आज अब देखते हैं वो कौन से बर्ड्स हैं जो उड़ नहीं सकते हैं. सम बर्ड्स fly, but some birds do not fly at all. They move on the land with the help of their legs. These flightless birds are kiwi, penguin, emo, ostrich, etc.
सारे ऑलमोस्ट सारे के सारे बर्ड्स उड़ सकते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे बर्ड्स होते हैं जो उड़ते तो नहीं हैं लेकिन वो अपने पैरों के हेल्प से जमीन पे चलते हैं। कौन कौन से वो बर्ड्स हैं जो अपनी पैरों के हेल्प से जमीन पे चलते हैं? वो है आपका कीवी, ठीक है, ऑस्ट्रिच, ईमो और पेंगुइन। यस माय डियर स्टूडेंट्स, पेंगुइन क्या है? एक बर्ड है, ठीक है। तो हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ, दिस इज द पिक्चर ऑफ कीवी। कीवी स्पेसिफिकली फाउंड इन ऑस्ट्रेलिया। पेंगुइन, पेंगुइन कहाँ मिलता है? अंटार्कटिका में है। ईमो है और ये ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच रेस के लिए जाना जाता है अपने, ठीक है। नाउ माय डियर किड्स, नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू सी एक्वेटिक बर्ड्स। यस, बहुत से ऐसे हमारे बर्ड्स होते हैं जो पानी में रहना पसंद करती हैं। चलो देख लेते हैं। देयर आर मैनी बर्ड्स हु स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम इन वाटर, दे आर कॉल्ड एक्वेटिक बर्ड्स। बहुत से ऐसे बर्ड्स होते हैं जो अपना टाइम पानी में बिताना प्रेफर करते हैं, ठीक है, उन्हें हम एक्वेटिक बर्ड्स कहते हैं। एग्जाम्पल्स कौन कौन से हैं एक्वेटिक बर्ड्स के देख लेते हैं। क्रेन, डक, स्वान, पेलिकन एक्सेट्रा, ये सारे क्या है? एक्वेटिक बर्ड्स के एग्जाम्पल हैं। These aquatic birds have glands which keep their feathers waterproof. इनकी बॉडी में एक ऐसा ग्लैंड दिया है नेचर ने जिससे उनके जो फेदर्स होते हैं ना वो वाटरप्रूफ होते हैं। यस माय डियर स्टूडेंट्स, इनके जो फेदर्स होते हैं जब ये पानी से बाहर निकलता है ना तो ऑटोमेटिकली वो सब पानी हट जाता है, ठीक है, क्योंकि इनकी जो बॉडी होती है, मीन्स इनके जो फेदर, इनके बॉडी पार्ट जो फेदर है वो वाटरप्रूफ होता है, ठीक है। The oil from this glands do not allow their feathers to get wet by water. अच्छा, वो कैसे होता है waterproof? क्योंकि उस पर ऑयल्स लगे होते हैं, ठीक है, उनके फेदर पे ऑयल लगा होता है, ठीक है। तो वो ऑयल क्या करता है? आप सब जानते हो, अगर आपकी बॉडी पे ऑयल लगा है इसका मतलब क्या है? पानी नहीं रह सकता वहां पे, ठीक है, बिकॉज ऑयल एंड वाटर नेवर मिक्स्ड अप, ओके। They have webbed toes which help them to swim in water. और इनके जो फीट होते हैं ना, इनके जो टोज होते हैं, ये वेब शेप के होते हैं। वेब का मतलब जो स्पाइडर का वेब होता है ना, इस टाइप का होता है, ठीक है। इसकी हेल्प से वो पानी में स्विम कर सकते हैं। सो एग्जाम्पल यू कैन सी माय डियर किड्स हियर, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ क्रेन, डक, स्वान एंड पेलिकन, ठीक है। चलो, कीप इन माइंड, अगेन यू हैव टू कीप दिस लाइन ऑन योर माइंड। द बॉडी ऑफ अ बर्ड is covered with different kind of feathers, ठीक है। जो बॉडी होती है बर्ड की वो अलग अलग टाइप के फेदर्स से कवर होती है, ठीक है। अब चलो आ जाओ देखते हैं क्लॉज ऑफ बर्ड्स, ठीक है, मतलब उनके जो पंजे होते हैं वो किस टाइप के होते हैं। बर्ड्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ लेग्स एंड क्लॉज। डक्स एंड गीज हैव वेब्ड फीट, ठीक है। जितने टाइप के बर्ड्स होंगे उतने टाइप के उनके फीट और क्लॉज होंगे। जैसे डक और गीज जो होते हैं इनके वेब शेप के होते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो दोनों है ना, डक और गीज, ये पानी में तैरते हैं, ठीक है, इसीलिए इनके वेब शेप के होते हैं फीट। The webbed feet act like the paddles for a boat. This helps them to swim. इनके जो webbed feet होते हैं ना, ये पैडल की तरह काम करते हैं, ठीक है, और इसी की वजह से इन्हें स्विमिंग करने में हेल्प होती है। Cranes have long legs to help them move easily through water, ठीक है। Cranes, ठीक है, जो क्रेन होता है उसके ना बहुत लंबे पैर होते हैं जिसकी वजह से वो पानी में क्या है, इजीली मूव करते हैं। Hen feet help it to scratch the ground for insects. जो मुर्गी होते हैं, जो hen होते हैं ना, उनके जो फीट होते हैं ना वो इस तरीके से बने होते हैं कि किसी भी चीज को बहुत इजीली स्क्रैच कर सकते हैं। जैसे hen का फेवरेट खाना क्या है? इंसेक्ट्स है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं? वो लैंड को स्क्रैच करते हैं, ठीक है। Birds such as eagles and kites have a strong claws which help them to hold their prey firmly. बहुत से ऐसे बर्ड्स हैं जिनका नाम ईगल है और काइट्स है। इनके जो पंजे होते हैं ना बहुत स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। ये अपने शिकार को इतने जोर से पकड़े रहते हैं ना कि उनके लिए पॉसिबल नहीं होता है कि वो निकल पाए। इवन यू नो व्हाट माय डियर किड्स, आपको पता है जो ईगल्स होते हैं ना वो लेपर्ड तक को भी खा सकते हैं। यस, वो लेपर्ड तक को कैच कर लेते हैं, इतने उनके स्ट्रांग होता है। आप जानते हो लेपर्ड इज द फास्टेस्ट, leopard is one of the fastest animal, okay, so वो leopards तक को भी पकड़ लेते हैं और उन्हें वो खा सकते हैं, ठीक है, उनके strong, इतने ज्यादा उनके strong होते हैं claws, ठीक है। Sparrow have toes that help them hold to firmly, sparrows have toes that help them hold on firmly to the branch of a tree. Sparrows मतलब गौरैया, गौरैया के जो पंजे होते हैं ना स्पैरो के, वो इतने ज्यादा strong होते हैं कि वो जब पेड़ पे बैठते हैं तो वो उसको पकड़े रहते हैं अच्छे से, इसीलिए वो गिरते नहीं हैं, ठीक है। तो नाउ वी आर गोइंग टू सी द बिग्स ऑफ बर्ड्स, ठीक है, कि कितने टाइप के बर्ड्स के बिग्स होते हैं। आ जाओ देख लेते हैं। बर्ड्स लाइक अदर लिविंग थिंग्स नीड फूड। बर्ड्स डू नॉट हैव टीथ टू ईट फूड, दे हैव बिग्स एंड क्लॉज टू गेट फूड एंड ईट, ठीक है। खाना जैसे हमें खाना चाहिए जीने के लिए, वैसे बर्ड्स को भी खाना चाहिए, ठीक है, लेकिन बर्ड्स के पास ना टिथ नहीं होते, उनके दांत नहीं होते, एक्सेप्ट गीज,
ठीक है। गीस को छोड़ के गीस के पास टिथ होते हैं, ठीक है। बाकी किसी भी बर्ड के पास टिथ नहीं होते हैं, तो वो खाना कैसे खाते हैं? क्योंकि उनके पास जो बी उनके उनके जो बिक होते हैं, उनके जो क्लॉज होते हैं, इनकी हेल्प से वो खाना खाते हैं, ठीक है। तो चलो आज और देख लेते हैं कौन कौन से टाइप के इनके पास बिक्स होते हैं। बर्ड्स यूज देयर बिक्स टू गेट फूड, ठीक है। वो अपने बिक को यूज करके अपने खाने को वो कैच करते हैं, ठीक है। बर्ड्स यूज देयर बिक्स टू कलेक्ट मटेरियल्स टू मेक देयर नेस्ट, बिक्स का ही हेल्प करके वो अपने लिए घर बनाते हैं, ठीक है। बर्ड्स यूज देयर बिक टू स्मूथ देयर फीदर्स, दिस इज कॉल्ड प्रीनिंग, ठीक है। बर्ड्स अपने बिक्स को ही यूज करके अपने फेदर्स को ना स्मूथ बनाते हैं। अगर उनके फेदर पे कुछ लगा है ना, तो अपने बिक की हेल्प से उसको क्लीन करते हैं, और इस क्लीनिंग प्रोसेस को हम कहते हैं प्रीनिंग, ठीक है। बर्ड्स ऑल्सो यूज देयर बिक्स टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम एनिमीज, वो जो बर्ड्स हैं वो अपने बिक्स का यूज करके अपने आप को अपने एनिमीज से प्रोटेक्ट करती हैं, ठीक है। नाउ कीप इन माइंड, बर्ड्स डू नॉट हैव एनी टिथ बट दे हैव अ टंग, देयर टंग इज थिक। बर्ड्स के पास टिथ तो नहीं होता, लेकिन उनके पास जबान होती है, मतलब उनके पास उनका टंग होता है, ठीक है। और इनकी जो टंग होती है ना, काफी थिक होती है, ठीक है। नाउ वी आर गोइंग टू सी हाउ डू बर्ड्स ईट। अब बर्ड्स खाना कैसे खाते हैं, अब हम ये देखेंगे। Birds have different types of beak. By looking at the beaks and claws of a bird, you can know what the kind of food it eats, ठीक है। birds क्या होता है, इनके पास different different types के beaks होती हैं, ठीक है। आप इनके बिक को देख के ही समझ जाओगे कि किस टाइप का खाना खाते होंगे। यस, अगर आपको थोड़ा भी नॉलेज है ना बर्ड्स का, तो आप इनके बिक्स को ही देखोगे, इनके बिक्स के शेप को ही जब आप देखोगे ना, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि वो क्या खाना खाते हैं होंगे, ठीक है। जैसे अ पैरट हैज अ शॉर्ट, देखो जो पैरट है तोता, अ पैरट हैज अ शॉर्ट हार्ड एंड हुक्ड बिक। जो पैरट होता है उसका क्या होता है, एक छोटा सा उसका बिक होगा, बट वो क्या होगा, वो हुक के शेप का होगा, ठीक है। और वो काफी हार्ड होता है। इट इज यूजफुल टू ब्रेक ओपन शीट्स एंड ईट द फ्लैश एंड फ्रूट्स। अच्छा, उनका हार्ड क्यों होता है बिक? क्योंकि वो इसी की हेल्प से किसी भी फ्रूट को वो खा सकते हैं, किसी भी नट्स को वो क्रैक कर सकते हैं, और वो कोई भी सीड्स खा सकते हैं, ठीक है। hen eats both grains and insects. It has a small and pointed beak. hen क्या है, hen आपका दाने भी खाते हैं और इंसेक्ट्स भी खाते हैं, इसीलिए इनके जो बिक होते हैं ना, ये छोटे होते हैं, पॉइंटेड होते हैं, ठीक है। Kites, vultures, eagles, owls have large, strong and hooked beaks. They tear the flesh of their prey with their beaks, ठीक है। जो बहुत से हमारे कार्निवोरस बर्ड्स हैं, जैसे कि हमारे काइट्स, वल्चर्स, ईगल्स और आउल्स, जिसमें वल्चर डिकम्पोजर के कैटेगरी में आता है, ठीक है। ये जो होते हैं ना, ये सारे जो है हमारे बर्ड्स, इनके ना काफी स्ट्रॉन्ग होते हैं बिक्स, और काफी लंबे इनके बिक्स होते हैं, ठीक है, जिससे वो अपने खाने को एक पल में फाड़ के खा सकते हैं, ठीक है। फिर है बर्ड्स लाइक क्रेन, पॉन्ड हेरॉन, किंगफिशर कैच एंड ईट फिश। बहुत से ऐसे एक्वेटिक हमारे बर्ड्स हैं, जैसे क्रेन है, पॉन्ड हेरॉन है, किंगफिशर है, वो क्या करते हैं, मछलियों को पकड़ के खाते हैं। तो इसके लिए इनके पास ना काफी लंबी और पॉइंटेड इनकी चोंच होती है, काफी लंबी और काफी पॉइंटेड इनके बिक्स होते हैं। These help them to catch fish easily. ये इनको हेल्प करते हैं फिशेस को इजीली कैच करने में, ठीक है। अब देखो, ducks and swans have flat and broad beak to find out fish and weeds in water. जो ducks होते हैं और जो swans होते हैं, इनकी ना जो बिक होती है वो फ्लैट होती है बिल्कुल, ठीक है। इनकी बिक क्या होती है, बिल्कुल फ्लैट होती है। और वो फ्लैट क्यों होती है, ताकि वो फिश और वीड जो जो उनका मेन खाना है वो पानी में खोज सके। दे हैव अ फिल्टर एट द एज ऑफ द बिक। इनके जो बिक है ना, इनके एंड में एक फिल्टर लगा होता है, ठीक है। और फिल्टर का क्या काम है, फिल्टर का ये काम है कि जब वो कुछ भी खाते हैं ना पानी में से लेके, तो पानी क्या होता है, उस फिल्टर के थ्रू निकल जाता है और खाना वो खा लेते हैं, ठीक है। इसीलिए फिल्टर उनके माउथ में लगा होता है। When they close their beak, the water flows out and food is trapped in the beak. Now, the parakeet. The parakeet has a short, wide, hooked beak which help it to crack seeds and nuts and eat fruits. जो पैराकिट होता है, इसका बहुत ही छोटा सा और हुक टाइप का बिक होता है, जिससे वो सीड्स को इजीली क्रैक करके खा सकते हैं। Woodpecker, woodpecker, woodpecker use its long and pointed beak to make a hole in at the bark of trees. It eats the insects which live there. Woodpecker, इसको हिंदी में हम कटफोड़वा कहते हैं, ठीक है। जो वुड पैकर्स होते हैं माय डियर स्टूडेंट्स, वो क्या करते हैं, इनके ना काफी शार्प बिक होती हैं, जिससे वो ट्रीज में क्या करते हैं, होल बनाते हैं, और होल बना के जो ट्रीज के अंदर भी इंसेक्ट्स होते हैं वो उनको खाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि जितने टाइप के बर्ड्स हैं उनके कितने टाइप के बिक्स होती हैं, ठीक है। नाउ कीप इन माइंड,
बिग ऑल्सो हेल्प बर्ड्स टू डिफेंड देमसेल्फ फ्रॉम अटैक ऑफ देयर एनिमीज। ठीक है, जो बिग होती हैं बर्ड्स की, वो उनको उनके एनिमीज से बचाने में भी हेल्प करती हैं। द बिग ऑफ अ बर्ड इज ऑल्सो कॉल्ड अ बिल। उनके बिग को हम एक और नाम से जानते हैं जिसका नाम है बिल। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू सी बर्ड्स एंड देयर नेस्ट। अब हम देखेंगे जो बर्ड्स हैं वो कहाँ रहते हैं, वो किस टाइप के घरों में रहते हैं। जो कि बर्ड्स के घर को नेस्ट ही कहा जाता है, लेकिन वो किस टाइप के नेस्ट में रहते हैं, लेट्स सी। Birds build nests to keep their eggs and chicks safe. My dear students, birds build their nest for keeping themselves and as well as their kids safe. They choose a place to build their nest carefully. That's why they wisely choose the area at where they are going to build their nest. Some birds build nest in trees. बहुत ऐसी बर्ड्स होती हैं जो अपना घर है ना वो पेड़ के ऊपर बनाती हैं। Some make nest on the rock on or the ground. कुछ पेड़ के नीचे बनाती हैं या फिर पत्थर के ऊपर बनाती हैं। Some makes nest on our window ledges. और बहुत सी ऐसी बर्ड्स होती हैं जो हमारे घर के विंडो के ऊपर भी अपना नेस्ट बनाती हैं। Parrots and woodpeckers live in the hollow of tree trunks. जो पैरट्स और वुडपेकर होते हैं, ये क्या करते हैं, जो ट्रीज के अंदर जो बड़े बड़े छेद होते हैं ना, ये उसके अंदर रहते हैं। ठीक है। A cuckoo does not build a nest. जो कुकू है वो अपना घर नहीं बनाता है, तो वो रहता कहाँ है? It lays its egg in the nest of other birds. जो कुकू कैटेगरी के जो बर्ड्स होते हैं, ये अपना खुद का घर नहीं बनाते हैं, ये अपने अंडे दूसरे बर्ड्स के नेस्ट में रखते हैं। ठीक है। The male and female birds take turn to sit on the eggs. ठीक है, तो मेल बर्ड और फीमेल बर्ड एक एक करके बारी बारी से अपने अंडों के ऊपर वो बैठते हैं। अपने अंडों के ऊपर बर्ड्स क्यों बैठते हैं? ताकि अपनी बॉडी हीट से वो अपने अंडों को सेफ रख सकें। दिस इज कॉल्ड इंक्यूबेशन। इसी प्रोसेस को इंक्यूबेशन कहा जाता है। व्हेन इट इज टाइम द शेल क्रैक एंड आउट कम्स अ बेबी बर्ड। जब टाइम आता है तो वो जो उनके अंडे का जो शेल होता है ना, वो टूट जाता है और उसमें से छोटा सा बच्चा बाहर निकलता है। The parent bird feed and care for the baby bird until they are a little older and strong enough to fly away. ठीक है, जो पेरेंट्स बर्ड होती हैं वो क्या करती हैं, वो अपने अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, तब तक रखते हैं जब तक कि उनके बच्चे बड़े ना हो जाए, उड़ने लायक ना हो जाएं। ठीक है, so my dear students, this is all about in this chapter. Now come with me and let's see the summary of this chapter. Birds have wings and tail. Yes, absolutely right. Birds have wings and tails. Birds have different types of legs and claws. Birds के कई तरीके के लेग होते हैं, उनके कई तरीके के पंजे भी होते हैं। Birds are known for their incredible ability to fly. Birds के पास एक ऐसी क्वालिटी है जो किसी एनिमल के पास नहीं, इवन हम ह्यूमंस के पास नहीं है। And what is the name of that quality? They can fly. Birds make different sounds to send messages to each other. Birds क्या करती है, कई तरीके के साउंड निकालते हैं एक दूसरे को मैसेजेस भेजने के लिए। Birds feed and care for the baby bird until they are a little older and stronger. ठीक है, जो पेरेंट बर्ड्स होते हैं वो अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, तब तक रखते हैं जब तक कि वो थोड़े बड़े ना हो जाएं और स्ट्रॉन्ग ना हो जाएं। ओके, नाउ फैक्ट कॉर्नर, वी आर आल्सो गोइंग टू सी द ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट बर्ड। यस माय डियर स्टूडेंट, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। Would if anyone asks you, tell me which is the largest bird on this planet Earth? Ostrich. Yes, but ostrich can't fly. They have very long legs, okay, and they are used for racing purposes. ठीक है? The hummingbird is the smallest bird. It is not bigger than your little finger. Hummingbird जो है वो सबसे छोटा बर्ड है। You know what? ये जो आपका little finger है ना, hummingbird इसके बराबर होता है। You can see size of hummingbird. Ostrich on the one hand, okay, at one side, ostrich is the largest bird on this planet Earth, and on the other side, hummingbird is the most smallest bird on our planet Earth, not more than the size of our little finger. ठीक है? Now come with me and let's do our exercises here, my dear students. Now what you have to do, first of all, reading is fun. Now my dear students, I just want to clear you one concept, that is concept clarity. Here you can see OMR sheet concept. Now what is the meaning of this OMR sheet? My dear students, OMR sheet ने pink color की sheet होती है, ठीक है, लाइट पिंक कलर की एक शीट होती है। इस पर आप लोगों को अपने आंसर्स देने होते हैं एमसीक्यू के टाइप में, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्म में। ठीक है, जैसे अभी आपके पास जो ये भी आप टिक का ऑप्शन करोगे ना, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। इसमें ना 4 ऑप्शंस दिए होते हैं। ठीक है, तो चारों ऑप्शंस में से ये जो रॉन्ग मेथड है, अगर आप क्रॉस कर रहे हो, ठीक है, या फिर आप हाफ कलर कर रहे हो सर्कल में, या सर्कल में आप टिक कर रहे हो, या सर्कल को ब्लैंक छोड़ देते हो, ये सारा गलत तरीका है। ठीक है, तो सही तरीका क्या है?
पूरे सर्कल को कलर करिए। यस, पूरे के पूरे सर्कल को आपको कलर करना है। ये आपका सही तरीका है ओएमआर शीट में आंसर देने का। सपोज करिए आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर है, तो आप क्या करोगे, तो बी के नीचे या बी के ऊपर जो सर्कल बना होगा उसको पूरा आप कलर कर देंगे। ठीक है, अब आपको ओएमआर शीट का कॉन्सेप्ट क्लियर है। चलिए अब हम लोग एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं। तो पहला हमें क्या करना है, इसमें देखते हैं। टिक द करेक्ट ऑप्शन। जो करेक्ट ऑप्शन है आपको उस पर टिक करना है। पहला क्या है, द बॉडी ऑफ अ बर्ड इज कवर्ड विथ। जो बॉडी है बर्ड्स की वो किससे कवर्ड होती है, टेल, हेयर, फेदर्स। वो किससे कवर होती है, आ जाओ देख लेते हैं। देखिए जब भी आपको ये आंसर दोगे ना, एक बार आप चैप्टर को पढ़ोगे अच्छे से। ठीक है, देखो, द बॉडी ऑफ द बर्ड इज कवर्ड विथ फेदर्स। ठीक है, तो बॉडी जो है बर्ड्स की वो किससे कवर्ड होती है, फेदर से। तो आप क्या करोगे, आप यहाँ पे फेदर के आगे यहाँ पे टिक लगाओगे। नाउ अ बर्ड फ्लाइज विद द हेल्प ऑफ इट्स। बर्ड्स किसकी हेल्प से उड़ सकती हैं, विंग्स, फेदर्स या टेल। विंग्स की हेल्प से। ठीक है, तो आप विंग्स के आगे टिक लगाओगे। द बिक ऑफ बर्ड इज ऑल्सो कॉल्ड। बर्ड्स के बिक को हम क्या नाम से जानते हैं, बिल, टेल या बिक। बिल के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलो नाउ फिलिंग द ब्लैंक्स। द बॉडी ऑफ बर्ड इज डैश शेप्ड। याद है आपको किस शेप में होती है, ये देखिए यहाँ पे है ना, द बॉडी ऑफ बर्ड इज बोट शेप्ड। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे क्या लिखोगे, बोट लिखोगे, BOAT, बोट। ठीक है, बोट शेप्ड। ये किस शेप की होती हैं, बोट शेप की होती हैं। ठीक है, अब चलिए, डैश एंड डैश फ्लाई एट लो हाइट्स। कौन से दो बर्ड्स हैं जो लो हाइट पे फ्लाई करते हैं, देखिए वो होते हैं आपके, देख लेते हैं यहाँ पे, देखो, स्पैरो एंड बुलबुल। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिखोगे स्पैरो एंड बुलबुल। स्पैरो एंड बुलबुल। ठीक है, बुलबुल। ओके, फिर आपका तीसरा क्या है, बर्ड यूज देयर डैश टू गेट फूड। बर्ड क्या यूज करती हैं, अपने बिक को यूज करती हैं खाने के लिए। ठीक है, देखो, ओके, टाइप्स ऑफ बिक। ठीक है, बाय लुकिंग एट देयर बिक्स एंड क्लॉज। ठीक है, तो वो अपने बिक्स का यूज करती हैं। ठीक है, सो हियर यू आर गोइंग टू राइट बिक, बिक। ठीक है, चलो, द डैश हैज अ शॉर्ट वाइड हुक्ड बिक। किसके शॉर्ट और वाइड हुक्ड बिक होते हैं, आ जाओ देख लेते हैं। इसका आंसर है आपका पैराकिट। देखिए, द पैराकिट हैज अ शॉर्ट वाइड हुक्ड बिक। ठीक है, पैराकिट इसका आपका आंसर है, क्योंकि शॉर्ट वाइड हुक्ड बिक है, तो पैराकिट आप यहां पे लिखेंगे। पैराकिट। ठीक है, अब देखिए ये ऑप्शन क्या है, द डैश एंड डैश बर्ड्स टेक टर्न्स टू सिट ऑन द एग्स। ठीक है, तो कौन कौन टर्न लेता है अंडों के ऊपर बैठने के लिए, द मेल एंड फीमेल बर्ड्स, है ना, मेल और फीमेल बर्ड्स, मतलब मम्मी और पापा बर्ड। ठीक है, सो हियर यू आर गोइंग टू राइट मेल एंड फीमेल। ठीक है, ओके, नाउ सी, इसमें हमें क्या करना है, आज देखते हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस इन वन वर्ड। Which bird, okay, what makes bird light but strong? क्या बनाता है बर्ड्स को लाइट और लेकिन स्ट्रॉन्ग, आ जाओ देखते हैं। बोन्स। ठीक है, देखो बोन्स, जो बर्ड्स की बोन्स होती है ना, ये हॉलो होती हैं और हवा से भरी होती हैं, तो आप यहाँ पे लिखोगे बोन्स, बोन्स। ठीक है, व्हाट मेक एक्वेटिक बर्ड्स फीदर वाटरप्रूफ। क्या बनाते हैं एक्वेटिक बर्ड्स के फीदर को वाटरप्रूफ। ठीक है, द ऑयल फ्रॉम दीज ग्लैंड्स। ठीक है, उनके जो ग्लैंड्स होते हैं, ऑयल ग्लैंड्स। ठीक है, तो आप इसका आंसर लिखोगे ग्लैंड्स। ठीक है, उनके जो ग्लैंड्स होते हैं। फिर है, व्हाट हेल्प्स एक्वेटिक बर्ड टू स्विम। क्या हेल्प करते हैं एक्वेटिक बर्ड्स को स्विम करने में, देख लेते हैं यहाँ पे, वेब्ड टोज। ठीक है, उनके क्या होते हैं, वेब्ड टोज होते हैं, तो आप यहाँ पे आंसर लिखेंगे वेब्ड टोज। वेब्ड टोज। फिर आता है, हु डज नॉट बिल्ड अ नेस्ट। कौन अपना नेस्ट नहीं बनाता है, देख लेते हैं यहाँ पे, इसका आंसर था ना, ये देखिए, कुकू। ठीक है,
ये क्या करते हैं, ये अपने अंडों को दूसरे बर्ड्स के नेस्ट में रखते हैं। फिर देखिए, हु हैज अ लॉन्ग एंड पॉइंटेड बिक, किसका लॉन्ग और पॉइंटेड बिक होता है, चलो आ जाओ देख लेते हैं। लॉन्ग एंड पॉइंटेड बिक्स, तो क्रेन, पॉन्ड हेरॉन, किंगफिशर। ठीक है, तो आप कोई भी एक आंसर यहां पर लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। सो हियर आई एम गोइंग टू राइट क्रेन। ओके, now answer number question number D. So here what we have to do, my dear students, answer the following questions. आपको इन questions के answers देने हैं। जैसे पहला क्या है, how can a bird fly in the air? birds कैसे उड़ते हैं हवा में, आज वो देखते हैं। इसका आंसर देखिए, आप लोग जब इसका आंसर लिखेंगे तो आप ऐसे लिखेंगे, How can bird fly in the air? यही आपसे पूछा है तो आप ये करोगे, the body of the bird is boat shape. Okay, the body of the bird, the body of a bird is boat shape. Okay, and their feathers. Okay, and their feathers are light weighted, which help them to fly. आपका यही आंसर है क्वेश्चन नंबर 1 का। ठीक है, चलो अब क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं कैसे करेंगे। क्या क्वेश्चन है, Who are aquatic birds? Name some aquatic birds. ठीक है, तो aquatic birds कौन है, तो नाम से पता चल रहा है जो पानी में रहते हैं। देखिए इसका आंसर आपका यहाँ पर लिखा है, ये देखिए, aquatic birds are those birds who spend their most of the time in water. They are called as aquatic birds. And the example of aquatic birds are, देख सकते हो, crane, duck, swan, pelican, etc. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है। Now we are going to see हाउ डू बिग्स हेल्प बर्ड्स। ठीक है, बिग्स बर्ड्स की हेल्प कैसे करते हैं, तो देखो इसका आंसर ये है। ओके, बर्ड्स की हेल्प कैसे करते हैं, देखो जो बर्ड्स होती है ना, इनके कई तरीके की बिग्स होती है। सो बर्ड्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिग्स। ओके, सम हैव शॉर्ट बिग, सम हैव अ लॉन्ग पॉइंटेड बिग, some have very strong beak. Okay, and by using their beaks, they can easily tear their fruit. Okay, so easily tear their food, like vultures and eagles tear the flesh of other animals. Okay, sparrow, bulbul, cuckoo, this type of birds easily crack the nuts with the help of their beak. Okay, and some birds like swan, duck, swan, crane, they have a pointed beak which help them to catch the फिश। ठीक है, ये आपका आंसर है आपके क्वेश्चन नंबर 3 का। ठीक है, ना 4th डी क्या आपसे पूछ रहा है, हाउ डू वेब्ड फीट हेल्प बर्ड्स टू स्विम इन वाटर। किस तरीके से जो वेब्ड फीट होती हैं ये बर्ड्स को पानी में तैरने में हेल्प करती हैं, तो कैसे करती हैं, आ जाओ देखते हैं। ओके, जो वेब्ड फीट होती हैं, इसका आंसर ये रहा आपका, द वेब्ड फीट। ओके, सो द वेब्ड फीट ऑफ द बर्ड्स एक्ट एज द पैडल ऑफ अ बोट। Okay, act as a paddle of the boat and help them to swim. ठीक है, चलो ये आपका आंसर नंबर, ये आपका आंसर जो है ये डी का है। ठीक है, ई क्या है, डिस्क्राइब द बिक्स ऑफ डक्स एंड स्वान। डक्स और स्वान्स के बिक कैसे होते हैं, देखिए इसका आंसर यहां लिखा है। देखो जो डक होती है, इसका आंसर ये रहा, डक्स एंड स्वान्स हैव फ्लैट एंड ब्रॉड बिक टू फाइंड आउट फिश एंड विट्स इन वाटर। दिस इज द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन नंबर ई। ठीक है, यही है ना वो, हाँ ई है। अब नाउ लास्ट वन एफ देखते हैं, इसमें हमें क्या करना है, व्हाई डू बर्ड्स बिल्ड नेस्ट। बर्ड्स नेस्ट क्यों बनाते हैं, ठीक है, ये देखो, बर्ड्स, आंसर ये रहा आपका, बर्ड्स बिल्ड नेस्ट टू कीप देयर एग्स एंड चिक्स सेफ। ठीक है, ये आपका आंसर नंबर एफ है। ठीक है, अच्छा अब चलिए नाउ इट्स एक्टिविटी टाइम। इसमें आपको क्या करना है, लेट्स सी। 1A में क्या करना है, ट्राई टू आइडेंटिफाई वर्ड्स बाय लिसनिंग देयर साउंड्स। माय डियर स्टूडेंट्स, actually this is your physical activity. What you have to do, just try to listen. First of all, just try to listen the different sounds of birds and try to identify them. ठीक है, उनको पहचानने की कोशिश कीजिए कि पैरट की आवाज कौन सी है, चील की आवाज कौन सी है, ठीक है, इवन स्पैरो की आवाज कौन सी है। ठीक है, बी में आपको क्या करना है, collect feathers of birds and paste them in your nature album. Write down the names of each bird under each feather. आपको क्या करना है, अगर आपको ऐसा पॉसिबल हो आपके लिए, तो आप लोगों को बर्ड्स के फेदर्स को कलेक्ट करना है। ठीक है, बर्ड्स के फेदर को कलेक्ट करके आपको अपना एक नेचर का एल्बम बनाना है, उसमें आप उसे पेस्ट कीजिए और उसके नीचे आप लिखेंगे कि आपने ये किसका फेदर कलेक्ट किया है। ठीक है, आपको उस बर्ड का नाम लिखना है। फिर आता है ड्रॉ द पिक्चर ऑफ अ बर्ड ब्यूटीफुली, कलेक्ट फेदर्स ऑफ डिफरेंट कलर्स एंड साइजेस। ठीक है,
आपको एक बर्ड का पिक्चर बहुत ही सुंदर सा बनाना है, ठीक है, और उसके कलर, उसके जो फेदर्स हैं उसको बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर में करना है और साइजेस में, ठीक है। या फिर आप ये कर सकते हो कि एक फेदर का जो पिक्चर है, ठीक है, पेस्ट द फेदर ऑन द बर्ड्स डायग्राम, या फिर आप ये कर सकते हो बर्ड के डायग्राम में आप उसके फेदर के पिक्चर को पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। योर ब्यूटीफुल बर्ड इज रेडी। Okay, my dear students, in this way we have completed our chapter number 1. I hope, my dear student, you all got a better understanding of this chapter. Now, my dear student, you have to go through this chapter and you all have to complete all the leftover exercises. Okay. Now, I'm taking leave and going to meet with you all in our next class with a new chapter and their question answers. Till then, my dear students, you have to take very good care of yourself. Bye.